तो दिस इज द वेंटिलेटर सीरीज पार्ट 2 और आज हम बात करेंगे वेंटिलेटर में आने वाले अलार्म्स के बारे में। तो फर्स्ट अलार्म है हमारा हाई प्रेशर अलार्म, जो कि हमें देखने को मिलता है ड्यू टू ब्लॉकेज ऑफ एयर फ्लो। इसके रीजंस हो सकते हैं जैसे एक्सेसिव म्यूकस सिक्रीशंस है, किंकिंग ऑफ ट्यूबिंग है, कफिंग है, पल्मोनरी एडीमा है, निमोथोरेक्स है, या पेशेंट कंटिन्यूअसली वेंटिलेटर से फाइट कर रहा है। इस कंडीशन में हम ट्यूबिंग चेक करेंगे और सक्शन करेंगे ताकि ट्यूब क्लियर हो सके। सेकेंड अलार्म हमारा आता है लो प्रेशर अलार्म। लो प्रेशर अलार्म हमारा देखो कहीं ना कहीं लीकेज है, तो हम ट्यूबिंग चेक करेंगे एंड लीकेज आइडेंटिफाई करेंगे।